हेलो गाइस, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल द आयुर्वेद में। आज हम आपको बताएंगे लौंग के क्या क्या फ़ायदे होते हैं। ये छोटी सी दिखने वाली लौंग के फ़ायदे बहुत बड़े बड़े होते हैं। सो गाइस, चलिए हम आपको बताते हैं ये आपकी किस किस बीमारी में काम आती है। खांसी में लौंग को अंगारों पर भूनकर फूल जाने के बाद उसे मिश्री के टुकड़े के साथ मुंह में रखने से खांसी बंद हो जाती है। भुनी लौंग को शहद के साथ दिन में 3 बार चाटने से आराम मिलता है। 2 लौंग मुंह में रखकर धीरे धीरे चबाने से या पीसकर गुनगुने पानी के साथ सेवन करने से जी मिचलाना बंद हो जाता है। 4-5 लौंग को पानी में उबालें। जब पानी आधा रह जाए तो उसमें मिश्री या शक्कर मिलाकर पिएं। इससे उल्टी आना बंद हो जाएगी। लौंग हरड़ को पानी में उबालकर उसमें थोड़ा सेंधा नमक मिलाकर पीने से पेट का भारीपन भी दूर होता है। डकारों में भी आराम मिलता है। लौंग का तेल भी आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। अगर आपके दांत में दर्द है, आपको कोई भी आराम नहीं मिल रहा है, तो आप दांत के दर्द में लौंग के तेल की मसाज करने से भी आपके मसूड़ों में बहुत आराम मिलेगा। आप एक बार इसका इस्तेमाल करेंगे, आपको एक ही बार में इसका फ़ायदा दिखाई देगा। लौंग को दांतों के बीच दबाकर खाएं। पायरिया होने पर दांतों पर लौंग के तेल की मालिश करने से और लौंग चूसते रहने से फ़ायदा होता है। इसके सेवन से मुंह की दुर्गंध चली जाती है। लौंग और हल्दी को पीसकर फोड़े पर लगाने से आराम मिलता है। इससे नासूर भी ठीक हो जाता है। 4 लौंग को 1 गिलास पानी में उबाल कर रख लें। थोड़ी थोड़ी देर बाद उस पानी के सेवन से अधिक प्यास लगनी बंद हो जाती है। लौंग को भूनकर चाटने से गले की खराश दूर होती है। भिगोई हुई लौंग को पीसकर शीतल पानी में मिश्री के साथ पीने से हृदय की जलन दूर हो जाती है। अगर आप इसका इस्तेमाल रोज़ाना करेंगे तो आपके सीने की जलन भी दूर हो जाएगी, बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। संधिवात का दर्द, सिर शुल्क तथा दांत दर्द में लौंग का तेल आराम पहुंचाता है। गठिया में लौंग के तेल की मालिश लाभकारी है। अगर आपको कोई भी बीमारी है, कोई फ़ायदा नहीं मिल रहा है, तो आप इसका इस्तेमाल एक बार ज़रूर करें। आपको इससे बहुत ही फ़ायदा होगा। आप इसका इस्तेमाल एक बार करेंगे, आपको एक ही बार में पता चल जाएगा आपके लिए ये कितनी फ़ायदेमंद होती है। ये छोटी सी दिखती है पर इसके फ़ायदे बहुत बड़े बड़े होते हैं। आप इसका इस्तेमाल एक बार ज़रूर करें। अगर वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो लेकर, तब तक के लिए धन्यवाद।